ओहो ये क्या, ये तो ओ टंगारी पेड़ काट रहे हैं। अब आप लोग पेड़ और मत काटा करिए, पेड़ रहेगा तभी ऑक्सीजन लेंगे ना। ये लोग देखिए चाइना लोग हैं, ऐसे ही पेड़ काट देते हैं। ओहो पेड़ काट दिए, ओ एक ही बार में ख़त्म। देखो इतना छोटे से लकड़ी लेने के लिए इतना बड़ा पेड़ काट दिए ये लोग हैं। देखो क्या बनाते हैं। अच्छा चिकन।